الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبه سيد الأنبياء وأشرف المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين الأفضلين وعلى من أحبهم وتبعهم بإحسان أجمعين إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا وقال تعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه افضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم علماء الكرام معزز حاضرين ومكرم سامعين الله تبارك وتعالى نے ہمیں نبی کریم ہمیں ایک جامع شریعت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی وساطت سے عطا فرمائی ہے جس میں زندگی کے ہر شعبے سے متعلق کامل ہدایات اور رہبریاں موجود ہیں۔ ہم دنیا اور آخرت میں کامیاب اور بامراد ہونا چاہیں تو ہم پر لازم و ضروری ہے کہ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی پاکیزہ تعلیمات پر عمل کریں اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کو اپنی زندگی میں نافذ العمل بنائیں۔ اس کے بغیر ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں محبوب نہیں بن سکتے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس مقبول نہیں ہو سکتے، اور اس کے بغیر نہ ہماری دنیا سنور سکتی ہے نہ ہماری آخرت چمک سکتی ہے۔ دنیا کی صلاح فلاح اسی سے وابستہ ہے، آخرت کی نجات اور کامیابی اسی میں مضمر ہے۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللَّهِ، اور ہم نے رسول کو تو بھیجا ہی اسی لیے کہ اللہ کے حکم سے ان کی اطاعت کی جائے، ان کی بات مانی جائے، ان کے فرمان پر عمل کیا جائے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ۔ اے حبیب کریم علیہ الصلاۃ والسلام، آپ اعلان فرما دیں کہ اگر تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو تو میری اتباع اور پیروی کیا کرو، میرے نقش قدم کو اپنے لیے سعادت دارین کا ذریعہ سمجھو اور اسی پر اپنی پلکوں کو بچھاؤ، اسی شاہراہ حیات کو اپنے لیے مشعل راہ بناؤ تو تم کو کیا ہوگا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت سے نوازا جائے گا، یحببکم اللہ، تمہیں اللہ اپنا محبوب بنا لے گا، ویغفر لکم ذنوبکم، اور تمہاری خطاؤں کو اور تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ واللہ غفور الرحیم، اور اللہ خوب بخشش فرمانے والا، بے انتہا مہربانی فرمانے والا ہے۔ تو اللہ کے حبیب پاک علیہ السلام کی اطاعت اور اتباع ضروری ہے، اور ہر خوشی اور غم کے موقع پر ہمیں جو نظام نبی کریم علیہ السلام نے عطا کیا ہے اسی پر چلنا ہمارے حق میں یقیناً برکتوں کا ذریعہ ہے، رحمتوں کا ذریعہ ہے۔ اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم ومن یطع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما۔ اے ایمان والو، تم اللہ سے ڈرو اور حق بات، درست بات، معاملات کو سدھارنے والی بات، اور ایسے ہی کام کیا کرو جس سے نکھار پیدا ہو، معاملات میں سدھار آئے۔ تو سدھار لانے والی گفتگو کیا کرو، بگاڑنے والی گفتگو نہ کیا کرو۔ جب تم تقوی اور پرہیزگاری کی زندگی بسر کرو گے، بھلائیوں کو اختیار کرو گے، برائیوں سے گریز کرو گے تو کیا ہوگا؟ یصلح لکم اعمالکم، اور تمہاری جہاں نظر نہیں پہنچے گی، تمہارے اعمال میں جہاں لغزش اور کوتاہی ہوگی، کمی اور نقص ہوگا، تمہارا پروردگار پرہیزگاری کی وجہ سے، تمہارے خوف اور خشیت کی نعمت سے مالا مال ہونے کی وجہ سے اس کمی کو دور کرے گا، تمہارے اعمال کو سنوار دے گا۔ ویغفر لکم ذنوبکم، تمہاری خطاؤں کو معاف فرما دے گا۔ پھر فرمایا ومن یطع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما، جو اللہ اور اس کے رسول کا اطاعت گزار بن جائے یقیناً وہ بڑی کامیابی سے ہمکنار ہو چکا ہے۔ تو کامیابی سے ہمکنار ہونے کا راستہ یہی بتایا گیا ہے،
और आज का जो उन्वान आपने अभी समाअत फरमाया है कि शादी ब्याह की तकारीब में जो गैर शरई रसूमा दाखिल हो गई है और नाचना गाना बजाना जो हमारे हर तकरीब का एक हिस्सा बना हुआ है, हम कोई खुशी का काम करना चाहते हैं तो उसमें ज़रूर इसको शामिल करना एक अपनी खुशियों की तकमील का ज़रिया समझ रहे हैं, क्या वाकईतन हमारा मज़हब हमारा दीन हमारे हबीब पाक की तालीमात हमें इस बात की इजाज़त देती है? हमें सोचना चाहिए कि किसकी तहजीब को हमने अपनाया है, किसके तरीक़ेकार को हमने अपनी अमली ज़िंदगी में जारी कर लिया है, अल्लाह तबारक व तआला ने क्या हमें हिदायत दी है। अल्लाह के महबूब पाक अलैहिस्सलाम जिस वक्त इस कायनात में तशरीफ़ लाए, अल्लाह की पाकीज़ा बातें बंदों को सुना रहे थे, तालीमात हक्का से उन्हें रोशनास करा रहे थे, उनकी तारीकियों को मिटा कर उन्हें उजाला अता कर रहे थे, नूर अता कर रहे थे। ऐसे माहौल में कुछ ऐसे मुनकरीन और मुखालिफिन और मुआनिदीन भी थे जो ये नहीं चाहते थे कि सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम की प्यारी प्यारी बातों को सुना जाए, आपसे अल्लाह के कलाम की आयात बगीनात को सुना जाए, वो ये नहीं चाहते थे। उसके लिए वो क्या करते थे, लोगों को उससे हटाना है तो क्या करना चाहिए, तो उसने ये सोचा था, उस तहरीक का ये जहन था कि हटाने के लिए हमें ये करना होगा कि नाचने वालियों को गाने बजाने वालियों को फराहम करना होगा और ऐसी रक्स व सुरूद की महफिलें मुनाकिद करनी होगी। और दुनिया में चूँकि लोग नफ्स की तरफ ज़रा जल्दी मायल हो जाते हैं, हक़ की तरफ मायल होने में वक्त लगता है, और जब नफ्स को लज्जत मिलने लगती है तो फौरन आएंगे हमारी तरफ और इस तरह से नबी करीम अलैहिस्सलाम की मजलिस में जाने से रुक जाएंगे, क्योंकि जो उनकी मजलिस में जाकर उनकी प्यारी प्यारी बातों को सुनता है वो उनका गिरविदा हो जाता है, मुशर्रब इस्लाम हो जाता है, उसकी ज़िंदगी संवर जाती है, बेहयाइयों से निकल कर हया के पाकिज़ा माहौल में वो पहुँच जाता है। लिहाजा उस पाकिज़ा माहौल से हटाना हो तो क्या करना चाहिए, ये नाचने का प्रोग्राम बनाना चाहिए, गाने बजाने का प्रोग्राम बनाना चाहिए। चुनाचे नज़्र बिन हारिस नामी एक मुशरिक था जो फारिस का सफ़र किया करता था, वहाँ से ऐसी किताबों को लाता था जिसमें मुख्तलिफ़ किस्म की कहानियाँ और किस्से हैं, बादशाहों के अजम के फरमा रवाओं के किस्से कहानियाँ, जिससे वो ये समझता था कि इस तरह के किस्से कहानियाँ सुनाए जाएंगे तो लोगों के दिल को थोड़ा सा इसकी तरफ मैलान होगा, उनका दिल मायल होगा, दिल में कुछ खुशियाँ आएंगी और कुरान करीम से लोग हटेंगे, और साथ साथ गाने वाली बजाने वाली लड़कियों को दोशीज़ाओं को भी साथ ला लिया करता था। चुनाचे मक्के मुकर्रमा में आता और लोगों से कहता, लोगों तुम नबी करीम अलैहिस्सलाम के पास जाते हो, वो तुम्हें कौम आद कौम समूद के वाक़ियात सुनाते हैं, आओ मैं तुम्हें ऐसी बातें सुनाना चाहता हूँ जिसमें तुम्हारी दिलबस्तगी का सामान है, ज़िंदगी की भूल भलैयों में हमें मस्त मगन रहना चाहिए, आओ ऐसी खुशगप्पियों का हम नज़्म करते हैं। चुनाचे बुलाया करता था और लोग उसके पास जाते तो वो अफसाने सुनाता था, वो नावल्स पढ़ पढ़ के सुनाया करता था, और नाचने वालियाँ रहती थी, गाने बजाने वाले रहती थी, उनको पेश करता था, इस तरह से लोगों को हक़ से रोकने की वो एक नापाक कोशिश करता था। अल्लाह तबारक व तआला उसका जिक्र किया, वमिनन नासी मन यश्तरी लहवल हदीस लियुदिल्ल अन सबीलिल्लाह, कुछ ऐसे लोगों में से लोग हैं कि जो अल्लाह तबारक व तआला के दीन से लोगों को बरगश्ता करने के लिए, दीन से भटकाने के लिए, दीन से दूर करने के लिए, मजाक व दिल लगी का सामान फराहम करने के लिए लहवल हदीस गाने बजाने की चीज़ें और दुनिया के वो बातें जो अल्लाह की याद से गाफिल करने वाली हैं उसको ख़रीद कर लाया करते हैं। यहाँ चलाने वाला कौन है, नज़्र बिन हारिस, उन सब का सरगना था, उन सब का वो कायद समझा जाता था, ऐसे माहौल में वो लाया करता था ख़रीद कर और लोगों को सुनाया करता था। अल्लाह ने उसकी मजम्मत बयान की कि वमिन अन्नासि मन यश्तरी लहवल हदीस लियुदिल्ल अन सबीलिल्लाहि बिगैरि इल्म, कि जहालत में है वो, अगर इल्म की रोशनी से उसको कुछ हिस्सा मिला होता तो कभी नाचना गाना बजाना अपना वतीरा ना बनाया होता, ऐसी चीज़ों में वही लोग मुलव्वस होते हैं इल्म की रोशनी से जिनके सीने मुनव्वर नहीं हुए हैं। इल्म का उजाला आता है कि सारी चीज़ों का खात्मा कर देता है। इल्म से मुराद महज मालूमात नहीं है, इल्म से मुराद वो इल्म है जो अल्लाह पाक की मारिफत का ज़रिया हो, अल्लाह के महबूब पाक की कद्र शिनासी का ज़रिया हो, नबी पाक अलैहिस्सलाम की अज़मत रिसालत अज़मत तौहीद खुदावंदी को बताने वाला इल्म हो। बग़ैर इल्म इस इल्म से महरूम है, क्योंकि ये इल्म मिलता कैसे है, बारगाह में आने से मिलता है, आने ही चाहता है, और जहालत में रहते हुए लोगों को जाहिल बनाना चाहता है, उसके लिए यह प्रोग्राम बना रहा, ख़रीद कर लाता है, अपना मालो मता उस पर खर्च करता है ताकि लोगों को हटाए, वयत्तखिज़हा हुज़ूबा, गुमराह भी करना चाहता है और मजाक व दिल्लगी करना चाहता है, दीन का खिलवाड़ करना चाहता है, प्यारी प्यारी बातें जिसमें तज़कीर आखिरत है, आखिरत की याद दिलाई जा रही है, जिसमें अल्लाह तबारक व तआला का खौफ पैदा किया जा रहा है, जिस मजलिस में बैठने से लोगों को
अल्लाह तबारक व तआला ने किस लिए दुनिया में पैदा किया, जो मकसद ज़िंदगी है उसका पता चलता है, उससे गाफिल करने के लिए लहवल हदीस खरीद के लाया करता था। लहवल हदीस क्या है? तो तफसीर में मुफस्सिरीन में किराम ने बयान फरमाया है कि लहवल हदीस यानी ऐसी बातें और ऐसे काम जो अल्लाह की याद से बंदों को गाफिल कर दें। गफलत में मुबतला करने वाले सारे के सारे आलात लहू व लाइब लहवल हदीस में आ जाते हैं। सारे मौसीकी के आलात, गाने बजाने के तमाम ज़राए जो कुछ भी होंगे वो सब इसी में आते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने उसको फरमाया कि ये गैरों का तरीक़ा है, इस्लाम से हटाने वालों का तरीक़ा है। अब हम मुसलमान सोचें अपने गिरेबान में झांके कि जो अपने तकारीब में, जो अपने फंक्शनों में ऐसी चीज़ों को शामिल करते हैं और आज अल्लाह ने दौलत से नवाजा है तो उसका नाजायज इस्तेमाल हो रहा है, बेजा पैसे खर्च किए जा रहे हैं, हालांकि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें खर्च करने के मौके बताए हैं, मसारिफ हमें गिनवा दिए कि कहाँ खर्च करना चाहिए। माल हमारी ज़ाती मिल्कियत नहीं है, हकीकत में हम भी अल्लाह की ममलूक हैं, हमारे अम्बाल भी अल्लाह की ममलूक है, हम सब अल्लाह की मिल्कियत में है। इल्ला ही माफ़ी समावाती व माफ़ी अर्द, आसमान और ज़मीन में जो कुछ है वो सब अल्लाह ही की मिल्कियत में है, अल्लाह मालिक की हकीकी है। मजाजी तौर पर हम हासिल करने की वजह से, कमाने की वजह से, विरासत में पाने की वजह से इसके मालिक करार पाए, लेकिन मालिक हम मजाजी है, हकीकी नहीं है। हम जैसे चाहे तसरुफ करें इसके मजाज नहीं है। अल्लाह उसके रसूल ने जहाँ खर्च करने के लिए फरमा वही हमें खर्च करना चाहिए, लेकिन ये क्या है, हालात ऐसे बदलते जा रहे हैं, माहौल बिल्कुल ख़राब से ख़राब तर होता जा रहा है। पहले अगर कहीं अगर कोई ऐसी तकरीब होती बहुत उसको माजूब समझा जाता था, बहुत बुरा समझा जाता था, करने वाला भी शर्मिंदगी महसूस करता था कि मैं वाकई गलती का इर्तिकाब किया हूँ। लेकिन आज बुराई को इतना आम कर दिया गया, इतना आम कर दिया गया है कि एक तकरीब का बाज़ाब्ता बुनियादी हिस्सा बना हुआ है ये मामला। और आप देख रहे हैं कि आए दिन खराबियाँ इतनी फैलती जा रही है, जिनके पास कल खाने के लिए पैसे नहीं थे, आज मेहनत करके कुछ दौलत हासिल कर लिए, तो नादानों को अंदाज़ा नहीं है कि इस पैसों को कहाँ खर्च करना चाहिए, किसने दिया है। माल हमारा नहीं, अल्लाह ने फरमाया, कारून का जिक्र किया, कारून को कितनी बड़ी दौलत से अल्लाह ने नहीं नवाजा, लेकिन उसकी कौम के ज़रिए से उससे ये पैगाम दिया, उसको कहलवाया कौम के ज़रिए से, वबतगी फीमा आताकल्लाहु दारल आखिरा, जो कुछ अल्लाह ने तुझे माल दिया है इसको तू अपनी मिल्कियत ना समझ कि ये तेरी मेहनत का नतीजा नहीं है, तेरे अल्लाह की अता है। आताकल्लाह, अल्लाह ने तुझको दिया है, इसमें क्या करना, आखिरत के घर को तलाश करना, इस माल के ज़रिए से आखिरत को कमाना है, इस दौलत के ज़रिए से खुदा की रिजा और खुशनुदी को पाना है, इसके लिए माल दिया गया। लेकिन ये नहीं है कि सिर्फ आखिरत की फ़िक्र में, सिर्फ और सिर्फ मस्जिदों के लिए और दीनी मदारिस के लिए, इस्लाम के कामों के लिए पैसे खर्च करें, खुद भूखे रहें, बाल बच्चे प्यासे रहें, नहीं, ये भी नहीं फरमाया। बला तनसा नसीबक मिन दुनिया, दुनिया में जो हिस्सा तुझको लेना है उसको तो भूलना नहीं, उसको भी हासिल कर लेना, ज़रूरत ज़िंदगी के मुतालिक जो ज़रूरियात ज़िंदगी है, ज़रूरत के दर्जे की चीज़ें हैं या आसाइश की चीज़ें हैं, इंसान इख्तियार कर सकता है हुदूद शरीयत में रहकर। लेकिन आसाइश के नाम पर आज, ज़ेबाइश के नाम पर आज हरामकारियाँ हो रही हैं, बेहयाइयाँ हो रही हैं, बेहुदगियों का इर्तिकाब किया जा रहा है, ये हमारा वतीरा नहीं है। ये किसका तरीक़ा है और हम किसके आलाए कार बन रहे हैं, कुरान से पूछिए। सूरह बनी इसराइल में अल्लाह पाक ने जिक्र किया, व इज़ कुलना लिल मलाइकति इस्जुदू लि आदम फसजदू इल्ला इबलीस قال اسجد لمن خلقت طينا। अल्लाह तबारक व तआला ने बयान किया, फरिश्तों को हमने हुक्म दिया आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करो, सारे फरिश्ते सजदे में गिर गए, लेकिन इबलीस सजदा नहीं किया। व इज़ कुलना लिल मलाइकति इस्जुदू लि आदम फसजदू, सारे फरिश्ते सजदा रेज़ हो गए सिवाय इबलीस के। अल्लाह ने इबलीस से पूछा कि तूने सजदा क्यों नहीं किया, तो उसने क्या जवाब दिया, उसने कहा अरअयतक हाज़ा अल्लज़ी करमत अलैया, परवरदिगार अस्जुदु, पहले कहा अस्जुदु लिमन खलक़्त तीना, उसको मैं कैसे सजदा करूँ जिसको तूने मिट्टी से पैदा किया, मैं तो बेहतर हूँ इसलिए कि मैं आग से पैदा किया गया हूँ, आदम मिट्टी से बनाए गए हैं। उसके बाद उसने कहा अरअयतक हाज़ा अल्लज़ी करमत अलैया, भला ए परवरदिगार तू देख तो सही कि ये आदम जिनको तू मुझ पर मुकर्रम बनाया है, जिनको मुझ पर अफजल करार दे रहा है, इनका मामला क्या है, क्या वाकई ये मुझसे फजीलत में, अजमत में जायद मुकाम रखते हैं, नहीं, मैं तो आग की मखलूक हूँ, ये मिट्टी की मखलूक है। फिर कहा लइन अखरतनी इला यौमिल क़ियामति लअहतनिकन ज़ुर्रियतहु इल्ला क़लीला, ए अल्लाह अगर तू मुझे क़ियामत तक मौका देगा, ढील देगा, तो मैं भी इनकी औलाद को गुमराह करके रखूँगा, इनको अपने काबू में रखूँगा, इन पर हावी हो जाऊँगा, जिधर मैं चाहूँगा इन्हें ले जाऊँगा, इनको भेजता रहूँगा, साथ साथ इनके मैं भी रहूँगा और इनको मुकम्मल तौर पर तबाह करके रहूँगा।
इनके वजूद को वजूद की शक्ल में रखूँगा, मगर जो मकसद वजूद है इसे इन्हें गाफिल कर दूँगा। लाहतनी कन ذُرِّيَّتَهُ इल्ला قَلِيلًا, सिवाय चंद लोगों के। अल्लाह ने फरमाया फमन तबीअका मिनहुम, जो उनमें से तेरे पैरोकार होंगे, फ़इन जहन्नम जज़ाउकुम जज़ाउन मौफूरा, कि बस जो भी तेरी बात को सुनेगा, तेरे तरीक़े पर चलेगा, बदला उसका ये होगा कि जहन्नम रसीद कर दूंगा और भरपूर जजा दूंगा, कमी नहीं करूंगा। और वो लोग हज़ारों कोशिश करेंगे लेकिन इस कहर से बच नहीं सकेंगे। उसके बाद अल्लाह ने भी फरमाया काला इधहब फमन तबिअका मिनहुम फइन्न जहन्नम जज़ाउकुम जज़ाउन मौफूरा वस्तफ़ज़िज़ मन इस्तता'ता मिनहुम बिसौतिका वअज़लिब अलैहिम बिखैलिका वरजलिका वशारिकहुम फिल अम्वाली वल औलादि वअईदहुम वमा यईदहुम अश्शैतान इल्ला गुरूरा। फरमाया जा, काला इधहब, चला जा, जो चाहे कर ले, फमन तबिअका मिनहुम, लेकिन ये सुन ले कि जो तेरी बातों में आएगा जहन्नम में उसको पहुँचा दूंगा, तुझको भी उसको भी भरपूर बदला दूंगा जहन्नम में, तुम्हारी हरकतों का, तुम्हारी बदमलियों का, तुम्हारी बेहयाइयों का। फिर उसके बाद फरमाया वस्तफ़ज़िज़ मन इस्तता'ता मिनहुम बिसौतिक, अब मेरे बंदों में से औलाद आदम में से जिसको चाहता है भटका ले, गुमराह कर ले, फुसला दे, हटा दे, जिसको चाहता है उसके कदम को डगमगा दे, बिसौती का अपनी आवाज़ के ज़रिए से। आवाज़ क्या है? शैतान की किस आवाज़ का यहाँ जिक्र किया जा रहा है? ओ आवाज़ के ज़रिए से भटका ले जिसको भटकाना है। मुफस्सिरीन लिखते हैं कि जो आवाज़ का यहाँ जिक्र है उससे मुराद गाना बजाना और आलात मौसीकी है। अल्लाह फरमा रहा है कि तू गाने बजाने के आलात के ज़रिए, मौसीकी के आलात के ज़रिए से जिसको चाहता है भटका ले। शैतान की आवाज़ करार दिया अल्लाह पाक ने गाने को, बजाने को, नाचने को, रक्स व सुरूद में मसरूफ़ रहने को। मौसीकी के आलात औजार को अल्लाह ने फरमाया कि ये किसकी आवाज़ है? आवाज़ शैतान की आवाज़ है फरमाया, और इस आवाज़ के ज़रिए तू जिसको चाहता है गुमराह कर ले, जिसको चाहता है भटका ले, जिसको चाहता है फुसला दे। वस्तफ़ज़िज़ मन इस्तता'ता मिनहुम बिसौतिका वअज़लिब अलैहिम बिखैलिका वरजलिक, और अपनी फ़ौज को उन पर भेज, मुसल्लत कर दे अपनी फ़ौज को, अपनी फ़ौज के साथ हमलावर हो जाओ औलाद आदम, मुझे परवाह ही नहीं है। फरमाया अल्लाह पाक, तू चाहता है गुमराह करना, जा गुमराह कर ले, मुझे उन गुमराह होने वालों की परवाह है ना, ऐ गुमराहगर तेरी परवाह है। मैं बेनियाज़ हूँ, तुम्हारी इबादत का मैं मोहताज नहीं हूँ, तुम्हारे सजदों से मैं मस्जूद नहीं हूँ, तुम्हारी इबादत से मैं माबूद नहीं हूँ, तुम्हें पैदा करने की वजह से मैं खालिक नहीं हूँ, तुमको वजूद नहीं बख्शा उस वक्त भी मैं खालिक था, खालिक ही हूँ, तुम सजदा करने वाले नहीं थे, मैं मस्जूद अज़ली हूँ, मैं माबूद हकीकी हूँ, तुम्हारी इबादत से मेरी शान माबूदियत में इजाफा होने का तसव्वुर ही नहीं है, बस मैं माबूद हूँ, खा तुम मानो या ना मानो, लेकिन सुन लो तुम्हारा अंजाम क्या होगा, जज़ाउकुम जज़ाउन मौफूरा, जहन्नम में मुकम्मल तुमको बदला दिया जाएगा, पूरा बदला दिया, जैसी जैसी आवाज़ करोगे बदला दिया जाएगा। फरमा रहा है शैतान से अल्लाह पाक, उस वक्त फरमाया हज़रत आदम को सजदा नहीं करने के बाद उससे पूछा गया क्यों सजदा नहीं किया, तो कहा कि मैं इसलिए सजदा नहीं किया कि मैं अफजल हूँ, आदम कैसे अफजल हो सकते, और अपनी अफजलियत को जतलाया तो अल्लाह ने फरमाया जा, जो तेरे पैरोकार होंगे उनको जहन्नम में पहुँचा दूंगा। फिर उसके बाद फरमाया क्या क्या तरीक़ों से तो हमले कर सकता, कर ले। तो अल्लाह ने शैतान के हमले करने के तरीके बताए, पहला तो सौत है, आवाज़ है, दूसरा फरमाया उसकी फ़ौज है, उसके भी सिपाही है, उसका भी लश्कर है, और लश्कर भी दो किस्म का होता है, एक तो सवारों, एक सवार होता है, सवारी पर बैठे हुए होते हैं हमला करने वाले, सवारी के ज़रिए से आते हैं, एक पापियाद आते चलते हुए आते हैं। फरमाया खैल जो तेरे सवार हैं उनसे इन पर हमला करवा ले, और जे तेरे दरा जो पापियादा लश्कर है इसको भेज कर तो हमला करा ले। वो अजलिब अलैहिम बिखैलिक व रजलिक वशारिकहुम फिल अम्वाली वल औलाद, और इनके मालों में शरीक होता है हो जा, इनकी औलाद में तो अपना हिस्सा है तो रख ले, वईदहुम करता है तो कर ले। अब बंदों से फरमाया वमा यईदहुम अश्शैतानु इल्ला गुरूरा, कि याद रखो शैतान का हर वादा झूठा और धोखा होता है, शैतान जो वादे करेगा झूठ है, मकर है, फरेब है, धोखा है, दगाबाजी है, मक्कारी और अय्यारी के सिवा कुछ नहीं है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने शैतान को चैलेंज किया, जिस तरह से तू हटका सकता भटका ले, गुमराह करना चाहते कर ले, तू कहता है अहतनी कन ज़ुर्रियतहु इल्ला क़लीला, है अल्लाह ज़ुर्रियत आदम से बदला लूँगा, आज जिनको सजदा नहीं करने की वजह से तू मुझे अपनी बारगाह से निकाला है इनकी औलाद से बदला लेकर रहूँगा। तो आदम अलैहिस्सलाम की औलाद से बदला लेने का जिक्र किया तो अल्लाह ने फरमाया बदला लेना चाहता है जो चाहे कर ले, तू तो ज़लील व ख़ार है, मेरी बारगाह से तुझसे निकाला गया है, अब कभी भी तुझ पर रहमत नहीं बरसेगी क्योंकि तू हमेशा कलानती हो चुका है। अगर अपनी गलती पर नादिम होता, पशेमान होता,
और फिर से हज़रत आदम की अज़मत को कबूल करते हुए सजदा रेज़ होता तो तेरी गलती को माफ़ किया जाता, लेकिन तू तकब्बुर का पुतला बना हुआ है, गुरूर का मुजस्समा बना हुआ है, और जा तेरी कोई परवाह नहीं है। अब उसके बाद आप सोचिए इसमें जो कलिमात आए हैं, शैतान को अल्लाह ने फरमाया वस्तफ़ज़िस मन इस्तता'ता मिन्हुम बिसौतिक, अपनी आवाज़ के ज़रिए से तू इनको गुमराह कर ले, हटा ले राह आपसे, जिसको चाहता है कर ले फरमाया, फौज को भेज कर ले फरमाया, वादे झूठे करके कर ले फरमाया, उनके मालों में हिस्सादार बन जा, उनकी औलाद में हिस्सादार बन जा। तो इन कलिमात का क्या मफहूम है? पहला तो आपने सुना सौत से मुराद शैतान की आवाज़ क्या है, गाने बजाने की सारी जितनी भी चीज़ें, ये शैतानी आवाज़ है, शैतान की आवाज़ है। हमारी समात इस दर्जे में नहीं है कि उसकी आवाज़ है हम अंदाज़ा कर सके, हिस नहीं है इस कितनी हमारी, पर कुरान की नस है और अहादीस करीमा से उसकी शरह मौजूद है, तफसीर में मुफस्सिरीन में किराम ने बयान किया है। तो लिहाजा शैतान की आवाज़ ये सारे गाने बजाने के हालात हैं। फिर खैल क्या है, उसकी फ़ौज कौन सी है जो सवार होकर हमला करने को आ रही है, और कौन सी वो फ़ौज है जो पापियादा हमला करने को आ रही है। इसकी एक तफसीर तो ये है कि उसकी ज़ुर्रियत है, उसके चेले हैं, उनको मुख्तलिफ तरीक़ों से हमला करने के लिए भेजता है, और इंसान पर मुसल्लत होते हैं वो, और उसके बाद उसको गलत रास्ते की तरफ डालते हैं। दूसरा ये है कि कोई और फ़ौज नहीं है, वो हम ही को इस्तेमाल करता है, हम में जो सवारी पर सवार हैं उनको भी बहकाने की कोशिश करता, जो पापियादा चल रहे हैं उनको भी बहकाने की कोशिश करता। तो अल्लाह तबारक व ताला ये बतलाया कि जिनको तू भटका रहा है, अब वो खुद भटके हुए ही नहीं रहते, उनको देखकर लोग और भी भटकते हैं, तो गोया कि उसके दामे फरेब में फंसने वाले दूसरों को फंसाने वाले बन जाते हैं। क्योंकि एक सवारी पर सवार एक इंसान जा रहा है, एक पापी यादा है पैदल पैदल चल रहा है, अगर शैतान ने उनको अपनी तरफ ले लिया और गलत रास्ते पर डाल दिया, तो अब दूसरा देखने वाला क्या करता, अरे उसको गाते बजाते देखा तो इन भी गाड़ी चलाते हुए गाते हुए जा रहा है, गाने गा रहा है, और इसके पास भी मोबाइल है, और अब उसके ज़रिए से मुख्तलिफ़ किस्म की गलत चीज़ें सुनता जा रहा है, और गाड़ियों पर सवारियों पर सवार होकर जा रहा है, उसके अंदर टीवी है, टेलीविज़न है, उसके अंदर इंटरनेट है, सारी खराबियों के आलात भी उसके अंदर रख दिए गए हैं। अब उसके ज़रिए से क्या हो रहा है, सवारी पर सवार है, मुकद्दस सफ़र के लिए जा रहा है, हत्ता के हज के लिए जा रहा है, उम्रे के लिए जा रहा है, ज़ियारत के लिए जा रहा है। सोचिए सवारी कौन सी थी उस वक़्त, अब इस वक्त की सवारी किस अंदाज़ की है, बिल्कुल परवास करने वाली सवारियों पर भी सवार है, तो शैतान वहाँ भी हमारे साथ गुमराह करने के लिए शरीक हो जाता है, और आँखों के सामने स्क्रीन पर मुख्तलिफ फ़हश मनाज़िर भी आते हैं। अब कौन बच सकता है, खुदा का खौफ जिसके दिल में है, खौफ खुदा का चिराग जिसके दिल में जल रहा है, उसी की नज़र झुक सकती है, वरना इंसान बैठा हुआ है सीट पर बैठा हुआ है, नज़र जब खोलता है तो सामने गलत मंजर उसके होता है, और बिल्कुल सीट के पीछे दूसरी जिस सीट पर यह बैठा सामने की सीट है उसके पीछे के हिस्से में स्क्रीन पर जो चाहे वो देख ले सकता है। तो अल्लाह पाक फरमाया अजलिब अलैहिम बिखैलिक व रजलिक, अब सवारों के जरिए से हमला कर ले, पापी याद आ जा रहा चलते चलते, आज क्या है हाथ में मोबाइल है और फिर कान को लगाया हुआ है, सुनता जा रहा है, और फाहश बातें हो रही है, फाहश मनाजिर आंखों के सामने आ रहे हैं। ये बातें आज आपके इस दौर में साइंस और टेक्नोलॉजी के इस तरक्की याफ्ता दौर में हम भी देख रहे हैं। कुरान ने पहले ही फरमाया अपनी सारी फौजों से तो हमला कर ले, जिन पर तू हमला करेगा जो तेरे दाम में फंसेंगे उनको वहीं भेजूंगा जहां तुझे भेजने का मैंने फैसला किया है। फमन तबिअक मिनहुम फइन्न जहन्नम जज़ाउकुम जज़ाउन मौफूरा, जो तेरी इत्तबा करेंगे पैरवी करेंगे उनको तो जहन्नम में पहुँचा के रखूँगा। तो गाना बजाना ये सारे के सारे लानती काम शैतान के हरबे हैं, जिससे उन बंदों को राह हक़ से हटाता है। बिसौती का अजलि वालिम बिखैली का वरजली का वशारिक हम फिलम्बाल, मालों में उनके शरीक बन जा। क्या मतलब मालों में शरीक होने का, कि माल वो कमाएंगे मेहनत करेंगे उसके बाद खर्च, अब जैसा तू चाहेगा वैसा वो करेंगे, तो शैतान जैसा चाहेगा वैसे पैसे खर्च होंगे, तो गोया शैतान माल में पार्टनर हो गया, हिस्सेदार हो गया, उसका हिस्सा हमने गोया के निकाला है। अगर हमने अपनी कमाई का एक मामूली हिस्सा, एक रत्ती भी, अगर एक पाई भी, हम एक मुख्तसर सा सिक्का भी, जो भी राइज उल वक्त सिक्का है, अगर मासियत में हमने खर्च किया है, तो गोया शैतान को उसमें अपना हिस्सेदार बना लिया। वह शारिक हम फिल अम्बाल वल औलाद, औलाद में शरीक हो जा। क्या मतलब, औलाद अल्लाह देता है, अल्लाह पाक खालिक है, औलाद अता करके अजीम नेमतों से मालामाल करता है, और जब औलाद शऊर में आती है, ज़बान से कुछ बोलने लगती है, तो पहले अल्लाह का कलाम नहीं सिखाया जाता,
अल्लाह का पाकीज़ा नाम नहीं सिखाया जाता, कलीमे इस्लाम नहीं सिखाया जाता, प्यारी प्यारी हदीसें और हदीसों में आई हुई प्यारी प्यारी दुआएं नहीं सिखाई जाती, उनको गलत चीज़ें सिखाई जाती हैं, गलत नाम उनकी ज़ुबानों से कहलवाए जाते हैं, और उनके सामने अच्छे सीन होना चाहिए था, अच्छे मनाजिर होने चाहिए था, गलत मनाजिर उन्हें दिखाए जाते हैं। अब जाहिर सी बात है कि बच्चा अभी पौधा निकल रहा है और बिल्कुल अभी नन्ना मुन्ना पौधा है, अगर टेढ़ा है ज़मीन से निकलते वक्त अगर वो थोड़ा मुड़ गया है तो वहीं से आप सहारा देंगे तो फिर वो सीधा सीधा ही परवान चढ़ता जाएगा। अगर उस वक्त आपने उसको सहारा नहीं दिया, उसकी दुरुस्तगी का इंतज़ाम नहीं किया, जब वो तनावर दरख्त बन जाएगा उस वक्त उसके टेढ़ेपन को आप सीधा करना चाहोगे तो उसके टेढ़ेपन को सीधा नहीं कर सकोगे, कोशिश करोगे बिल आखिर उसको काटना पड़ेगा, उसको निकाल देना पड़ेगा, लेकिन उसकी कजी और उसका टेढ़ापन दूर नहीं हो सकता। तो इब्तदान जब बच्चा परवरिश पा रहा है तो जो माहौल उसको दिया जा रहा है, माँ बेहया है, बाप बेहया है, दादा दादी बेगैरत हो चुके, नाना नानी बेगैरत हो चुके, आँखों से जो हया होनी चाहिए था वो हया जा चुकी, कानों की हया जा चुकी, अब जाहिर है कि बेहयाइयों में हम मुलव्वस हैं, हमारी औलाद का क्या हाल होता है। अब ये औलाद जो सुन रही है, जो देख रही है, वही चीज़ उसके दिल पर मुर्तसिब हो जाती है, वही चीज़ दिल पर मुंतकिश हो जाती है और उसी के असरात उसकी ज़िंदगी में जारी हो जाते हैं। फरमाया वशारिक हुम फिल अव्वाली वल औलाद, तो बच्चों में भी तू अपना हिस्सा रख ले, बच्चे हम दिए हैं और तुम शैतान का उसके अंदर हिस्सा रख रहे हो, उसकी मर्ज़ी के मुताबिक उनको तालीम दे रहे हो। हर तालीम दुनिया की दे रहा है लेकिन इस्लाम की तालीम, वो बच्चे का हाल यह है, बाप का इंतकाल हो गया, जनाजा आया हुआ है, बरखुरदार मस्जिद के बाहर है, पूछा गया जनाब जिनका इंतकाल हुआ वो आपको क्या लगते हैं, जी मेरे वालिद है, बुजुर्ग वालिद हैं, डैडी हैं। अच्छा, जनाजे की नमाज हो रही है, जी हाँ हो रही है, इंतजाम मैंने करवा दिया है, आप क्यों तशरीफ़ नहीं लाते, जी मुझे तहारत नहीं है। अफसोस की बात है, ये हाल होता जा रहा है, किस कदर अलमिया है, किस कदर रोने का वक्त है आज, कि जिस औलाद को तुमने दीन की तालीम से बेबहरा किया, अल्लाह उसके रसूल के अहकाम नहीं सिखाए, वो औलाद वबाले जान बन गई, बाप के इंतकाल पर जनाजे में शरीक होने से महरूम, दुआए बख्शिश करने का सलीका नहीं मालूम, कुरान पढ़ के बख्शना नहीं मालूम, उस वक़्त भी पढ़ना नहीं चाहते हैं, बहरहाल हो सके तो कुछ पैसे दे देंगे ताकि कुछ हुफाज पढ़ लें और इसारे सवाब कर दें। यहाँ तक हम पहुँचे हुए हैं, तो फरमाए वशारिक हुम फिल अम्वाली वल औलाद, इसमें तू शरीक हो जा, मालों में अपना हिस्सा बना ले, औलाद में अपना हिस्सा बना ले। वमा यईदुहुम शैतान इल्ला गुरूरा, उसके वादों का जिक्र किया, वईदुहुम उनसे झूठे वादे कर ले, उन्हें उम्मीद दिला क्या कि भाई दीनी माहौल में बच्चा रहेगा तो उसका दुनिया का मामला कैसे होगा, फ्यूचर कैसा होगा, उसका मुस्तकबिल कैसे होगा, दुनियावी तालीम सीखेगा तो फिर हो सकता है कि उसके अंदर वो कमाने की इस्तेदाद आ जाए, काफ़ी दौलतमंद और सरमायादार हो जाए। अल्लाह ताला फरमा रहे ये दिमाग में डालने वाला कौन है, वईदुहुम, अल्लाह ने फरमाया शैतान झूठे वादे कर ले, इनको दरख्शां मुस्तकबिल भी दिखा, सब्ज़ बाग दिखा, सब्ज़ बाग देखकर खुश हो जाएं, जब वहाँ पहुँचेंगे तो सब्ज़ बाग नज़र नहीं आएगा, इस्लाम के ख़िलाफ़ अमल करने की वजह से जो तूफ़ानी हवा चली थी वो सब्ज़ बाग को तबाह व ताराज कर चुकी है, कुछ नज़र नहीं आएगा। आज आप देखिए कहाँ से अब कहाँ पहुँचे, दुनियावी तालीम बुरी नहीं है, दुनिया के हर फन को मुसलमान सीखे, हुदूद इस्लाम में रहकर, इस्लाम इजाज़त भी देता है, हुक्म भी देता है, लेकिन सवाल यह है कि दीन को क्या सीखा जा रहा है, आज क्या पता है हमें इस्लाम क्या है, अल्लाह के रसूल की पाकीज़ा तालीमात क्या, आज हमारा हाल क्या है, शादी का मौका आता है बेहयाइयाँ हो रही हैं, उससे पहले तकरीबें हो रही, नाचने वालियों को पैसे देकर बुलाया जा रहा है, बाज़ाब्ता गलियों में जिसके पास बड़ा घर नहीं है, छोटा सा घर है तो उसका भी ये हाल है कि सामने के रास्ते को रोककर गलियों में नाचने वालियों को बुलाकर नचवाया जा रहा है, गाने बजाने का इंतजाम किया जा रहा है, काफ़ी रकूम उस पर खर्च की जा रही है, बेदरीग माल लुटाया जा रहा है, ये किसको तुम खुश कर रहे हो, अल्लाह पाक के गज़ब को दावत दे रहे हो, खुदा के कहर को बुला रहे हो और अल्लाह की रहमत से महरूम का पूरा इंतज़ाम कर रहे हो, ये किसका तरीका है, मुसलमान का तरीका नहीं हो सकता, ये हमारा शियार नहीं हो सकता, हमारे आका अलैहिस्सलाम तो कैसी पाकीज़ा हमें दावत दिए, कैसी पाकीज़ा तालीम दिए, हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाहु ताला रावी है, सुनन अबू दाऊद शरीफ में हदीस पाक, खुद उनका अपना वाकया हज़रत नाफ़े रज़ी अल्लाह उनके शागिर्द बयान करते हैं कि एक मरतबा वो रास्ते से गुजर रहे थे, अचानक एक गाने की बांसुरी की आवाज़ आई, उन्होंने अपनी कानों में उंगलियाँ रख ली, अपने कानों में उंगलियाँ रख ली उन्होंने, उसके बाद काफ़ी दूर निकल गए, चूँकि हज़रत नाफ़े छोटे थे, ज़ाहिर है कि जब ये उंगलियाँ रख ली तो वो भी रख लिए, छोटे बच्चे थे, तो फिर उनके कानों से वो उंगलियां हटा लिए तो फरमाए अब आवाज़ आ रही है क्या गाने की, नाफे ने कहा नहीं हज़रत इतने दूर हम निकल गए कि अब आवाज़ नहीं आ रही है, तब उन्होंने अपने कान से उंगलियों को बाहर निकाल लिया, फिर उसके बाद फरमाया कि मैंने खुद नबी करीम अलैहिस्सलाम को देखा है,
एक मरतबा ऐसे ही मुकाम से गुजर रहे थे। ज़ाहिर है कि उस वक्त कोई मुसलमान तो गाने बजाने का तसव्वुर भी नहीं कर सकता कि उससे ये ऐसा जुर्म हो जाए, तो खैर भी तो रहते थे। दीगर लोगों के पास इस तरह का मामला हो रहा था, आवाज़ आई अल्लाह के महबूब पाक अलैहिस्सलाम चाहते तो एक लम्हे के करोड़वें हिस्से से करोड़वें हिस्से के करोड़वें हिस्से के उतने हिस्से में भी आवाज़ कान में नहीं पहुंच सकती थी, फौरन उसी वक्त आवाज़ बंद हो जाती थी। मगर आपने हमें तालीम देने के लिए क्या किया, तदवीर ये की कि उंगलियों को अपनी कान के अंदर रख लिया। उसके बाद यही सहाबी थे इब्ने उमर, छोटे थे ये, आगे बढ़ने के बाद फरमाया अब आवाज़ तो नहीं आ रही है ना, बस क्या आका अब आवाज़ नहीं आ रही, तब आका ने अपनी उंगलियों को निकाल लिया। ये किसके लिए है, अल्लाह के महबूब पाक अलैहिस्सलाम हमें समझा रहे हैं कि ए मेरे उम्मतियों, तुम्हारे कान इसलिए नहीं बनाए गए हैं कि इस तरह की फहश आवाज़ तुम्हारे कानों से टकराए, तुम्हारे कान इसलिए नहीं बनाए गए हैं कि ये गलत चीज़ें तुम्हारे कानों के अंदर पहुँचे। अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हें सुनने वाला बनाया तो हक़ की बातें सुना करो। यस्तमीउन अल-क़ौल फयत्तबीउन अहसना, अल्लाह की पाकीज़ा बातों को सुनते हैं और उन पाकीज़ा बातों पर अमल करते हैं, यह ईमान का शियार है। इस तरह से रब्बे ज़ुल्जलाल ने बयान फरमाया है। तो अज़ीज़ान मोहतरम, आप देखिए आज हमारे समाज की क्या बदतरीन तस्वीर हमारे आंखों के सामने आती जा रही है। हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हमें तालीम दी है और बतलाया है, अलगिना युम्बितु निफाक फिल क़ल्ब कमा युम्बितुल माउ ज़रअ, कि गाना बजाना दिल के अंदर निफाक को पैदा करता है। दिल का निफाक बहुत बदतरीन वबाल है, इंसान के लिए इंतहाई तबाही की चीज़ है। दिल में निफाक को कौन पैदा करता है, फरमाया गिना गाना बजाना, ये सब चीज़ें क्या करती है, दिल के अंदर मुनाफ़त को पैदा करती है। कैसे, जैसा पानी खेती को उगाता है, कमा युम्बितुल माउ ज़रअ, पानी जिस तरह खेती को उगाता है इसी तरह से गाना बजाना दिल के अंदर निफाक को पैदा करता है। निफाक की बीमारी दिल के अंदर जन्म लेती है, और निफाक की बीमारी जब दिल में आती है तो क्या हाल होता है, कुरान करीम से पूछो। ये बीमारी आई तो जाती नहीं, बढ़ते रहती है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता फ़ी क़ुलूबिहिम मरद, जब दिल में निफाक की बीमारी आती है, फ़ज़ादहुमुल्लाहु मरदा, अल्लाह उस बीमारी को और बढ़ा देता है। यानी वो बीमारी जब पैदा होती है उसको दूर करने की तदबीर नहीं रहती, इल्ला ये कि अल्लाह का ख़ास फ़ज़ल व करम हो जाए, बंदा सिदक़ से तौबा कर ले तब उससे वो बच सकता है, वरना उस बीमारी में मुबतला होने के बाद वो रोग लग जाने के बाद बढ़ते रहता है, बढ़ते रहता है। फ़ज़ादहुमुल्लाहु मरदा, फिर फरमाया वलहुम अज़ाबुन अलीमुन बिमा कानू यकज़िबून, वो तो अकीदे के मुनाफिकों के लिए आया है, मगर निफाक के पस मंज़र में ये बात भी है कि दिल में जब निफाक पैदा होता है तो उसके दिल से अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत का चिराग बुझने लगता है। जो चिराग जल रहा है टिमटिमाने लगता है, और रफ्तार रफ्तार वो इसी तरह से बेहयाई के काम में लग जाता है तो फिर वह बुझने लगता है। कैसे, नबी करीम अलैहिस्सलाम फरमाते ला यज़नी ज़ानी हीना यज़नी वहुवा मुमिन, कि जब इंसान बदकारी करता है तो ऐन बदकारी के मौके पर जो ईमान का चिराग जल रहा है, जो ईमान की रोशनी, जो ईमान की शमा उजाला दे रही है, वो शमे ईमान दिल से निकल जाती है, सर के ऊपर आ जाती है, और बिल्कुल साहिबा की तरह ईमान का नूर उसके सर पर होता है। अगर सिद्क दिल से तौबा करता है तो वह कमाल ईमान का नूर अतम दिल में आ जाता है, वरना वैसे ही वो रुखसत हो जाता है। तो आप सोचिए ये कि ये मामला कहाँ तक पहुँचा रहे हैं, आज हम कहाँ जा रहे हैं, समाज और मुआशरा हमारा बिगड़ता जा रहा है, माहौल हमारा ख़राब से ख़राब तर होता जा रहा है। हमारे हबीब पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो लोग नाचने में गाने में बजाने में मसरूफ़ रहते हैं, अल्लाह के हबीब पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, मामिन मुस्लिमिन यरफ़ऊ सौतहु बिलगिना इल्ला बअथल्लाहु अलैहि शैतानैन अहदहुमा अला हादल मनकिब वल आखर अला हादल मनकिब। हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जो शख्स भी गाने बजाने में मसरूफ़ रहता है, ऊंची आवाज़ करते रहता है, गाते बजाते रहता है, तो फरमाते हैं अल्लाह एक नहीं उस पर दो शैतानों को मुसल्लत कर देता है। एक कंधे पर एक शैतान, दूसरे कंधे पर दो शैतान, दोनों शैतानों को उठा के रहता है। जालिम को अंदाज़ा नहीं है, ये नटवे को नाचने वाले को पता नहीं है कि वह क्या बदतरीन हरकत का इंतकाब कर रहा है। खुशी है, मसरत का मौका है, नाच रहा है, अच्छे से अच्छे महज़ब लोगों को भी देखा जा रहा है कि तहजीब समझ रहे हैं नाचने को। शैतान पहले तो तहजीब समझ के उनके दिमागों में डाल दिया, तहजीब है समझा दिया, और नाच रहे हैं, और शायस्तगी से बड़े लोग भी देख रहे हैं तमाशा, नाच रहे हैं। और फिर अफसोस तो ये है कि नाचने को बुरा नहीं समझा जा रहा है, बल्कि नाचने वालों को, गाना बजाना करने वालों को, ऐसे लोगों के साथ क्या हो रहा है, पैसे उन पर लुटाए जा रहे हैं। अफसोस, वो शारिक हम फिल अमवाली वल औलाद, मालों में भी शरीक हो जा, उनकी औलाद में भी शरीक हो जा। वो नालायक औलाद नाच रही है, उस पर पैसे निछावर किए जा रहे हैं, पैसे उनके मुंह में रखे जा रहे हैं, और वो पैसे मुंह में लेकर
नाश रहे हैं, तहजीब से किस कदर गिर गए। सरकार फरमाते जब ऐसा होता है दो शैतान हर एक पर, उनमें के हर हर फर्द पर दो शैतान मुसल्लत होते हैं, एक काशाने पर एक होता है, अहदहुमा अला मनकिबिहि अलअयमन, एक सीधे कंधे पर होता है, दूसरा बाएं कंधे पर होता है, फिर उसके बाद क्या होता है, फरमाते वला यज़ालान यद्रिबानी बिअर्जुलिहिमा, और वो दो शैतान दोनों मिलकर लात मारते रहते हैं इसको, शैतान की लात खाते रहता है ये नाचने वाला, जालिम को अंदाजा नहीं है, इसे खबर नहीं है कि क्या हो रहा है, नाच रहा है गा रहा है, तो किसकी मार पड़ रही है, शैतान की मार पड़ रही है। खुदा का ये भी एक बड़ा कहर है, वहाँ का अजाब अपनी जगह जो है वो तो है, दुनिया ही में शैतान को मुसल्लत कर दिया और शैतान की मार खाता जा रहा है, शैतान की लात खाता जा रहा है, ला यज़ालानी है हदीस में, मुसलसल मारते रहते हैं, यद्रिबान ला यज़ालानी यद्रिबानी पर भी बात खत्म कर सकते थे आका, बी अर्जुल हिमा फरमाया, वो दोनों कंधे जो है, एक शैतान इस कंधे पर बैठ गया और एक इस कंधे पर बैठ गया, और दोनों अपने लातों से उसको मारते रहते मारते रहते मारते रहते, एक रिवायत में हत्ता यस्कुता, इन खामोश होने तक मारते रहते हैं, और एक रिवायत में हत्ता यस्कुता, इतना नाचते रहता नाच के थक के गिर जाता है, जब तक जूते खाते रहता है शैतान, लात मारते रहते लात मारते रहते हैं, शैतान की लात उस पर पड़ती रहती है। ये कोई कम अजाब है अल्लाह तबारक तआला का, जो शैतान अज़ली दुश्मन है उसको उसके ऊपर मुसल्लत कर देता है और उस कैफियत में मस्त रहता है नाचने वालों को, और शैतान जिनके ऊपर है, अब हम ठहर के तमाशा किसका देख रहे हैं, नाचने वाले का देख रहे हैं, शैतान उसके ऊपर मुसल्लत है, हमें दावत देता आओ मुझे देखो आओ, ये दीदनी मंजर है, लायक दीद मंजर है, अब निगाहें उठती है हमारी नाचने वाले पर, लेकिन शैतान अपना वार हमारी आंखों के जरिए से करता है, तो आंखों के जरिए से जो उन वार करता है, आंखों के जरिए से उसका असर दिल में आता है, बदन में फैल जाता है, उसी नहुसत का ये असर होता है, इबादत का मजा चला जाता है, सज्दा रेजी में उसको लुत्फ नहीं आता, शब्बेदारी की हिम्मत नहीं होती उसको, अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में झुकना उसके लिए बार हो जाता है, क्योंकि शैतान पूरा उस पर मुसल्लत है और शैतान को अपने तौर पर मुसल्लत कर लिया है। सरकार पहले बता दिए कि ए मुसलमान ए मेरे उम्मती ये काम तू करेगा तो एक नहीं दो शैतान उस पर मुसल्लत होंगे। अब लोग शैतानी असरात की वजह से क्या करते हैं, बुजुर्गों के पास जाते हैं, दरगाहों को जा रहे हैं, अहले इल्म के पास आ रहे हैं कि शैतानी असरात से इन्हें निकाला जाए। अजी शैतान सरकशी से आता होता तो कोई निकालता, उसके लिए कोई आपको तदबीर बताता, आप खुद बुला के उसको अपने सर पे मुसल्लत कर लिए, आपका बिठाया हुआ है। अल्लाह के हबीब पहले ही फरमा दिए कि जो नाचता है गाता है बजाता है एक नहीं दो शैतान दूर नहीं खुद उसके कंधे पर बैठ जाते हैं, तो हमने अपने कंधों पर सवार कर लिया, अब कौन इस सवार को उतारेगा, सवार हमने किया और सामने कहते हैं कि आप इसको उतारिए, अरे वो काम करते ही क्यों हो कि यह आपके ऊपर सवार हो जाता है। अल्लाह के हबीब के फरमाने का मंशा यही है कि ऐसे काम न किए जाए, समाज से इस बदतरीन खसलत का खात्मा होना लाजिम और ज़रूरी है। अजीज़ान मोहतरम बदतरीन खसलतों में इतना हम मुब्तला होते जा रहे हैं, ऐसी खबरें हम तक आती हैं, चूँकि आवाम से राबता लोगों के इस्तेफसारात होते हैं, इसकी वजह से बहुत सी खराबियों का अंदाज़ा होता है, बनफ़से नफीस तो हम देखते नहीं हैं, लेकिन चैनल्स के ज़रिए से और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ज़रिए से इंटरनेट के ज़रिए से जो फहाशी और यानी फैलाई जा रही है, उसके तनाजुर में जो हमारी नस्लें बहती जा रही है, उसका क्या बुरा हाल है। आप सोचिए शादी ब्याह के मौके पर नाचने वाली नाचते जा रही, बेगैरत इतने बेगैरत हो चुके हैं, नाचते नाचते नौशा तक वो नाचने वाली आ रही है, लेकिन उसे ये एहसास नहीं है कि एक अब तो मेरी शादी हो रही है, मेरे ख़ानदान के लोग भी देख रहे हैं और बीवी के ख़ानदान के लोग भी देख रहे हैं, सब लोग मुझे दयूस कहेंगे, मुझे क्या कहेंगे, बेगैरत कहेंगे, ख़ानदान में क्या होगा, अल्लाह का खौफ ना उसको इस बुराई से रोक रहा है ना माशरे में, नाम मेरा बुरा हो जाएगा इसका उसको कोई खापास व लिहाज है, बस वो समझ रहा कि बड़े फ़ख्र की बात है, बहुत बड़ी अच्छी तहजीब से मैं हमकिनार होता जा रहा हूँ, नाचने वाली नाच के उसके करीब तक आ रही है, उसके पहलू में बैठ रही है, गोद में ले रहा है, और जालिम अपने मुँह में रख कर बेगैरत ऐसे उसके मुँह में दे रहा है, इतनी बेगैरती को मुसलमान पहुँचता जा रहा है। सोचिए हमारे आका अलैहिस्सलाम ने तो यहाँ तक फरमाया है, यहाँ तक फरमाया है, मन नज़र इला महासिन इमरातिन अजनबिय्यतिन अन शहवतिन सुब्बा फी आइनैहिल आनुकु यौमल क़ियामा, औरत को हाथ लगाना तो बड़ी बात है, करीब करना तो बड़ी बात है, अगर उसके महासिन की तरफ शहवत से निगाह उठाकर कोई देखता है तो कल महशर में उसकी आंखों में शीशा पिघला के डाला जाएगा, इतना बड़ा अल्लाह का वबाल होगा, अल्लाह का जलाल होगा, इतनी सख्तरीन सजा रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाई है, सिर्फ महासिन को देखने वाले पर इतनी सजा आपने बयान की, इतना उसके लिए कहर का तस्केरा फरमाया, और हाथ लगाने वालों के लिए सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, मन मस्सा कफ इमरातिन लैसा मिन्हा बिसबील वुज़िअ अला कफ्फिही जमरतुन यौमल क़ियामा, कि जो किसी अजनबी औरत को हाथ लगाता है मस करता है उसको,
तो उसकी जो हथेली होगी कल महशर में उस पर, उसकी हथेली पर आग का अंगारा रखा जाएगा। एक मामूली माचिस सिलगाते वक्त थोड़ी सी तकलीफ़ जो होती है चुरका लगने से, उसको बर्दाश्त नहीं कर सकते, और यहाँ पूरा आग का अंगारा रखा जाएगा। और हम ऐसा अगर कर दिए तो गिरेगा भी नहीं, अल्लाह पाक की तरफ से रखा जाएगा, तो हम यूँ करें तो भी रहेगा, यूँ करो तो भी रहेगा, हाथ पर ही रहेगा। अब क्या तकलीफ़ होती, हाथ पर रखा जाएगा, सर पर भी रख सकते, हाथ लगा हाथ पर रखा जाएगा। और सरकार द्वारा में सब उसकी संगीनी बयान करते हैं, मौजम कबीर में हदीस पाक है, कज़ुलुमाल में हदीस पाक है, अन युताना फी रासी अहदिकुम بمخيط من حديد خير له من ان يمس امرأة لا تحل له, कि तुम में से किसी शख्स के बारे में अगर ये कहा जाए कि तुम्हारे सर में लोहे की सुई चुबोई दी जाती है, कोई बर्दाश्त करेगा? लोहे की सुई, लोहे का कीला सर में चुबो दिया जाएगा, तो क्या इसकी तकलीफ को कोई गवारा करेगा? छोटी नहीं, लोहे की बड़ी सुई, बर्दाश्त कर सकते इस तकलीफ़ को कोई? नहीं बर्दाश्त कर सकते। अब अल्लाह के हबीब फरमा रहे कि ये तकलीफ़ कितनी होगी, इसको आदमी बर्दाश्त करना चाहेगा। एक बंदे मोमिन को अगर अजाब बताया जाए कि एक अजनबी औरत को हाथ लगाने में कितना अजाब है, तो उस अजाब से बचने के लिए अगर कहा जाए या तो औरत को हाथ लगाओ या तुम्हारे सर पे लोहे की सुई चुबोते हम, क्या चाहते हो बोलो, तो कहेगा ये मंजूर है मगर हाथ नहीं लगाऊंगा। कहे लाइन यो ताना फी रासी अहदिकुम, तुम में से किसी के सर में अगर चुबो दी जाए, क्या बिमिख यतिम मिन हदीद, लोहे की सोई चुबो दी जाती है, खैरुल लहू, अपने लिए वो बेहतर समझेगा, मिन इस बात से कि अय्या मसमरातन ला तहिल लहू, किसी अजनबी औरत से उसका हाथ मस करे, और बाज़ाब्ता बाकायदा हाथ मिलाया जा रहा, तहजीब का हिस्सा बन गया है। गैरों ने इस तरह से इख्तलात मर्द वज़न का तसव्वुर दिमागों में हमारे रासिख कर दिया है, पुख्ता कर दिया है, ऐब की बात ही नहीं है, वो भी एक इंसान, हम भी एक इंसान हैं। बस हया पर्दा, इसका मतलब नहीं कि निकाब पहना जाए, इसका मतलब नहीं कि बिल्कुल बाव बुड्ढे की तरह दूरी अख्तियार की जाए, बराबर के वो भी हमारे साथ हिस्सेदार हैं, मुलाकात कर सकते, बाजू बैठ सकते, हाथ मिला सकते, कोई हरज नहीं है। ये बेगैरती की ज़िंदगी आम से आम तर होती जा रही है। मगरिब ने हमारी इस्लामी तहजीब को तहिया ख़त्म करने का तहिया कर लिया है, और हम उनके आलाकार बनते जा रहे हैं। इनसे कभी भी हम मुतमईन नहीं होना चाहिए। आप कुछ भी कर लो, उन ढेड़ों को खुश करना चाहो, उन बागियों को खुश करना चाहो, तो आप मुकम्मल उनके तौर तरीक़े को अपनाओगे भी तो खुश नहीं होंगे। उनका एक ही मंशा है कि मुसलमान इस्लामी किरदार को छोड़े, इस्लामी अकदार को छोड़े, और दीन इस्लाम को छोड़े, ईमान और यकीन को छोड़े, उनके मजहब में आ जाए, तब खुश होंगे। कुरान कहता है वलन तरदा अंकल यहूद वलन नसारा हत्ता तत्तबिया मिल्लता हूँ, यहूदी और ईसाई कभी तुमसे खुश नहीं होंगे, उसी वक्त खुश होंगे जबकि तुम उनकी मिल्लत के पैरोकार बन जाओ। नबी करीम अलैहिस्सलाम के दामन को छोड़ो और उनके तरीक़े को, उनके मजहब को अपनाओ, तब वो खुश होंगे, वरना जितना भी तुम उनको खुश करना चाहो। क्योंकि हम लोग क्या करते, चंद लोग हैं भाई, उनकी तहजीब है था, उनके साथ दिए तो मामला अच्छे रहते हैं, ताल्लुकात को खुशगवार बनाने के लिए करना पड़ता, मैं नहीं चाहता था, लेकिन बच्चे के चूँकि सर्कल में कुछ ऐसे लोग थे, उनके वास्ते मैं बोला ठीक है, तुम्हारे अपने हम ख्याल लोग आते हैं, कॉलेज के लोग हैं और मुख्तलिफ तजारत के सिलसिले में जो ताल्लुकात वाले लोग हैं, उनके लिए करता, ठीक, कोई हर्ज नहीं है। उनके लिए शराब का भी इंतज़ाम हो रहा है, अस्तग़फिरुल्लाह अज़ीम। और फिर बेगैरती में, बेखौफ़ी में क्या होता, शराब उनके लिए आप रखते हैं, कहते थोड़ा सा पियो, तो इंसान है, शैतान तो उसके साथ है ही है, भटकाने वाला, पीने के लिए भी आमादा हो रहा है। सही बुखारी में हदीस पाक है, सरकार द्वारा सलाम फरमाते हैं उम्मत में कुछ ऐसे बदनसीब भी आएंगे, शराब को हलाल कर लेंगे, जिनाब को हलाल कर लेंगे, रेशम को हलाल कर लेंगे, नाचने गाने बजाने के आलों को हलाल कर लेंगे, जायज़ समझ के कर रहे होंगे। आज अमली तौर पर यह हाल है कि इस कदर इस पर टूट पड़ रहे हैं कि एतिकाद का हाल अल्लाह जाने, बज़ाहिर यूँ समझा जा रहा है कि गुनाह ही नहीं है, क्योंकि गुनाह अगर समझता तो थोड़ा झिझक महसूस होती थी आदमी को, झिझक भी महसूस नहीं हो रही है, किसी के गुजरने पर आदमी शर्मिंदा होता था, बिल्कुल लिया तौर पर आराम के साथ गुनाह कर रहा है। ये हालात ज़माना का तकाजा ये है कि हम अल्लाह के प्यारे हबीब पाक की सुन्नतों को अपने हर तकरीब में जारी करें, नाफिज करें। अल्लाह के हबीब पाक अलैहिस्सलाम ने हमें मालामाल रखा, निकाह क्या है, एक मुकद्दस इबादत का दर्जा उसको दिया गया है, इसी वजह से खुतबा उसके लिए मुकर्रर किया गया है। निकाह में खुतबे का क्या मतलब है, खुतबा आम वक्तों पे किया जाता, कारोबार करते तिजारत का वहाँ खुतबा होता, लेन देन में खुतबा देते, क्या बोलिए, ईजा व कबूल, तिजारत का मामला है, बै व शरा ईजा व कबूल से होती, मार्केट में जाकर आप कोई चीज़ ख़रीदते हो, खुतबा नहीं दिया जाता है, आप दाम पूछते हो, वो दाम बता देता है, चीज़ समझ में आ जाती है और दोनों में बिल्कुल एक सोई हो जाती है, मामले के सिलसिले में बाहम रजामंदी जब हो जाती है तो फिर उसके बाद मामला तय, हाँ और ना जो भी है कर लिया, आप ईजाब कबूल हो गए, आप लेने के लिए तैयार, वो देने के लिए तैयार, रेट आपके लिए मुनासिब है, और जो उन
उसके लिए दाम मांग रहा है, आप दे सकते हैं बराबर, चीज़ आपके लिए मुनासिब है, साजगार है, आप ख़रीद लेते हैं, खुतबा नहीं दिया जाता वहाँ। तो मतलब क्या, निकाह का मामला इजाब व कबूल की वजह से तिजारत जैसा नहीं है, इबादत की जहत है। इस इबादत की जहत को आज हमने खुराफात के हवाले कर दिया है। सिर्फ मुसलमान समझता है निकाह में सिर्फ खुतबा है बस, बाकी बात जैसे चाहे हम कर लो। अरे खुतबा निकाह रखा ही गया है ये बताने के लिए कि शादी करने वाले अल्लाह की हम्द सना हो रही है, नबियों के सरदार पर दुरूद सलाम पढ़ा जा रहा है, कुरान आयात तिलावत की जा रही है, अहादीस करीमा सुनाई जा रही है। इसके पस मंजर में ये मकसद है कि तेरे दिल में खुदा का खौफ करवटे ले रहा हो और वह खौफ का चराग रोशन हो जाए, तेरी जिंदगी संवर जाएगी। आने वाला एक बड़ा मरहला तुझे तय करना है, खुदा के खौफ के साथ तुझे अपने जिंदगी के लम्हात को गुजारना है, इसी खौफ के साथ तुझे आगे बढ़ना है। इसलिए सरकार फरमाते हैं इज़ा तज़व्वज़ल अब्दु फ़क़द इस्तक़बला दीन, निकाह आधे दीन को पूरा कर लेने का जरिया है। फरमाए शादी की तकरीब क्या है, दीन का आधा हिस्सा है। फलयत्तक़िल्लाह फ़िन निस्फिल बाक़ी, बाकी के आधे दीन में उसको अल्लाह से डरते रहना चाहिए। दीन के दो हिस्से कर दिए, निकाह को पूरे दीन का आधा हिस्सा बतलाया हमारे आका अलैहिस्सलाम ने। निकाह मिन सुन्नत, ये अपनी सुन्नत करार दिया उसको नबी पाक अलैहिस्सलाम ने, जिसको सरकार ने सुन्नत करार दिया, जिसको आधा दीन करार दिया। अफसोस आज जहालत की वजह से और दुनिया की मुख्तलिफ किस्म की चक्करों की वजह से उसको खाली सतन बेहयाइयों का जरिया बनाया गया। निकाह की तकरीब में कोई शरीक भी होना चाहता है तो उसको सुन्नत के एतबार से शरीक होने का मौका नहीं मिलता, खाही रखा ही बुराइयों से उसे गुजरना पड़ता है। अगर कोई है हिम्मत वाला बुराइयों को रोक सकता तो रोक देता है, हिम्मत नहीं है तो शरीयत का कायदा क्या है ऐसे मौके पर, कि आप पहले से जानते हैं कि किसी तकरीब में निकाह की या वलीमे की या कोई भी फंक्शन हो उसमें नाच गाना बजाना हो रहा है तो आपके लिए वो दावत पे जाना नहीं है, नहीं जाना चाहिए, बिल्कुल रुक जाना चाहिए। अगर पता नहीं था पहुँच गए हैं तो आदमी की दो हालतें हैं, एक तो अपने मकाम के अतबार से रोक सकता, ठहर के मना कर सकता है, रुकवा दे सकता है बिलफ़ैल, तो ठहरना चाहिए और रुकवा देकर मामले को पाकीज़ा बता देना चाहिए। अगर इसके कहने से मामला रुकेगा नहीं, फितने का अंदेशा है, तो उसको वहाँ शरीक होना जायज़ नहीं है, बैठना जायज़ नहीं है, खाना पीना उसके लिए वहाँ रवा नहीं है, वहीं से वो वापस आ जाए। ये हमारे आका अलैहिस्सलाम की शरीयत का मकसद है। सैयद इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की यह तहकीक है, तमाम अइमा मुत्तफ़िक़ हैं कि नाचना गाना बजाना हराम है, इसकी हुरमत में कोई इख्तिलाफ़ नहीं है, सब के पास नाजायज़ है ये नाचने गाने बजाने की चीज़ों को, कहीं पर भी जवाज़ का दर्जा नहीं दिया गया है। और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारक को साहिब हिदाया ने भी, इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की फ़िक़्ह के अइमा ने भी और मुतकद्दिमीन ने भी मुतअख़्खिरीन ने भी बयान किया है। सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं इस्तेमाउल मलाही हराम, कि गाने बजाने की चीज़ों को सुनना, गाना सुनना बजाने से लुत्फानंदोज़ होना कितना बुरा है। फरमाते हैं कि सुनना गुनाह है, हराम है। वलजुलूस वाले फिस्क, और वैसे मुकाम पर बैठना फिस्क है यानी गुनाह है। क्या मतलब, कोई अगर शरीफ आदमी अगर ऐसे मुकाम पर बैठता है जहाँ पर गाना बजाना हो रहा वहाँ बैठ जाता है, ऐसी दावत में बैठ जाता है, शरीक हो जाता है, वो फासिक हो गया, गुनाहगार हो गया, मुत्तकी था मुत्तकी नहीं रहा, इस अमल की वजह से वो फासिक हो गया, ना वो नाचा है ना गाया है ना बजाया है, लेकिन शरीक हुआ उस मजलिस में, तो फरमाते फिस्क है और शरीक होने वाला फासिक है। अब तक उसकी गवाही का जो दर्जा था, शान वाला था, वो मुत्तकी था, उसकी गवाही हर जगह कबूल की जा सकती थी, अब इसकी गवाही के लिए कानून यह है कि चूँकि फासिक बन गया हर जगह कबूल नहीं की जाएगी। अब गवाही के लिए कंडीशन आती है कि सिर्फ फिस्क से तौबा करेगा तो फिर वो उस मकाम पर आएगा, वरना मर्दूद शहादा हो जाता है बाज़ मामलात में, गवाही तक रद्द कर दी जाती। सोचिए कितना बुरा है ये अमल। वल जुलूस वाले यहाँ फिस्क व तलज़्ज़ु बिहा कुफ्र, और बैठकर कोई अगर लुत्फानंदोज़ हो रहा है, सर सुन रहा है, मस्त होता जा रहा है, नाचने गाने बजाने को देख कर सुनकर खुश हो रहा है, बहरानंदोज़ हो रहा है, तो फरमाते हैं कि यह कुफ्र है, कुफ्र है। फरमाया अब कुफ्र से बुरा क्या, काफिर हो जाता है, इस्लाम से निकल जाता है। तशरीह में मुहद्दिस ने फरमाया कुफ्रुन दूना कुफ्रिन, यानी अल्लाह तबारक व तआला की अजीम नेमत का यह मुनकिर है और गैरों के तरीक़ों को अपनाने वाला है। अगर इसको जायज़ समझ के अगर मस्त हो गया, अच्छी चीज़ है, वाह क्या अच्छा गाना है, वाह ये बजाने की कैसी सुरेली आवाज़ है, कहकर अगर लुत्फानंदोज़ होता है, तो चूँकि एक नाजायज़ को जायज़ समझ कर लुत्फानंदोज़ हुआ, इस्लाम से वह खारिज हो जाता है। इतना शदीद मुनकर है ये, ऐसा सख्त तरीन बदतरीन जुर्म है ये। अल्लाह के रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने इसको फरमाया, हिदाया में रिवायत मौजूद है, रद्दुल मुहतार में रिवायत मौजूद है, कुतुब फ़िक़्ह हनफिया में रिवायात
इस सिलसिले की मौजूद है जिसमें रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने शिद्दत से ममानत फरमाई। आज आप देखिए एक जुज़ बन गया, हिस्सा बनता जा रहा, शादी की तकरीब हो, वलीमे की तकरीब हो, या कोई बच्चे के लिए फंक्शन करना चाहते हैं, अकीक़े की तकरीब, हर घर के पास बस बैंड बाजा आ रहा है और काफ़ी पैसे खर्च किए जा रहे हैं, उस पर हराम काम में पैसे खर्च हो रहे हैं और ऊपर से कई लोगों की नींद ख़राब की जा रही है। हमारा दीन तो ऐसा है, सबके लिए राहत रसा है, हर एक के लिए आसानी फराहम करने वाला दीन, सबके लिए आसानी रखी गई। हमारे आका अलैहिस्सलाम किसी के लिए ज़हमत का कोई मसला नहीं रखे। आप सीरत तय्यिबा में पढ़ेंगे, सय्यदतना आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा बयान करती है, मोमिनों की माँ बयान करती है, हमारी जानें उन पर क़ुरबान, बयान करती है कि रात के वक्त में सरकार तहज्जुद के लिए उठते थे, तो कैसे उठते थे, फ़क़ामा रुवैदा, नहायत आहिस्तगी से उठते थे। ऐसा नहीं कि उठने की अदा से हमें नींद में हमारी कोई खलल आ जाए, हम लेटे हुए होते हैं, हालांकि ज़ौजे मुतहरा हैं, जिस तरह चाहे उन्हें जगा दें। अल्लाह के महबूब जिस वक्त के नमाज़ नहीं पढ़ने की हालत में होते हैं तो ज़ाहिर सी बात है कि तहज्जुद पढ़ना भी नहीं है, फ़र्ज़ नमाज़ों में रियायत है। ऐसे मौके पर तो अल्लाह के महबूब पाक की अदा को बयान करती है कि आहिस्तगी से उठते थे और दरवाज़ा बड़ी आहिस्तगी से खोलते थे, बड़ी आहिस्तगी से दरवाज़ा बंद करते थे, नालायन मुबारक लेते, वन तआला रुवैदा फ़फ़तहल बाबा रुवैदा, दरवाज़ा खोलते तो आहिस्तगी के साथ, नालायन करीमैन पहनते तो आहिस्तगी के साथ। जो नबी पाक अलैहिस्सलाम अपनी शरीक़ हयात को, जो कि अपनी जानो आबरू को, अपनी इज्जत को, जान को, माल को अल्लाह के महबूब पाक के हवाले कर चुकी है, उनकी इज्जत की बका आका से है, जान की बका आका से है, ईमान की बका आका से है, सरवरे कौनैन अलैहिस्सलाम को बेपनाह चाहने वाली उम्मुल मोमिनीन सिद्दीक़ा कायनात है, आका अपनी उस रफ़ीक़ हयात को जो हर तरह की कुर्बानी आका के लिए दिया करती है, उनको भी थोड़ी सी तकलीफ पहुँचे, गवारा नहीं फरमाते, आहिस्तगी के साथ आका अलैहिस्सलाम उठा करते थे। जो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इतना उनका लिहाज किया है, उनके जीन में ये कैसे गुंजाइश है कि दूसरों की नींद ख़राब कर दो, पढ़ने वालों की पढ़ाई बर्बाद हो रही है, हर रात में अफसोस कर रहा है और तुम समझते हो कि तुम्हारे लिए कोई दुआ कर रहा होगा, हर एक दिल से नाराज़ है, पढ़ने वाले नाराज़ हैं, नमाज पढ़ने वाले, जिक्र करने वाले नाराज़, सबका दिल दुखा के तुम शादी की खुशियों को पूरा करना चाहते हो। हमारा दीन कभी ऐसी चीज़ की इजाज़त नहीं देता, इसीलिए इसको मना किया, क्योंकि इसके ज़रिए से जहाँ बहुत सी खराबियाँ हैं, लोगों की राहतों में, लोगों के चैन और आराम में फ़र्क आ जाता है। अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसा इंतज़ाम फरमाया कि राहत हो, आसानी हो। अज़ान इस्लाम का अज़ीम तरीन शिहार है, लेकिन अल्लाह ने पांच नमाजों के लिए अज़ान को मुकर्रर किया और हर वक्त अज़ान देते रहने की तालीम नहीं दी है, हालांकि अल्लाह के दीन की दावत है नफल नमाज के लिए अज़ान दी जाए, तहज्जुद के लिए अज़ान दी जाए, अवाबीन के लिए अज़ान दी जाए, क़ियामुल लैल के मौके पर अज़ान दी जाए, तरावी के लिए अलग अज़ान। चाहते तो रब्बे करीम के फरामीन ऐसे हो सकते थे, आका फरमा सकते थे पांच फ़र्ज़ नमाजों में आका दे, इस ऐलान आम को रखा है। अल्लाह तबारक व तआला के हबीब पाक अलैहिस्सलाम की तालीमात को सोचे, जिस नबी करीम अलैहिस्सलाम ने आम दीनी बातों को बताने के लिए भी हज़ब सहूलत आवाज़ रखी जाए, तालीम दी, आपकी शरीयत के अंदर बाज़ाब्ता आप इसको, इसकी लचक पाएंगे, इसकी गुंजाइश, इसके अंदर मरूनत को पाएंगे, इसके अंदर वो कशिश को पाएंगे कि हर जगह के लिए राहत है। अगर कोई आदमी मस्जिद में बैठा है, अल्लाह ही का कलाम पढ़ रहा है, दूसरा नमाजी नमाज पढ़ रहा, अब ये ज़ोर से कुरान पढ़ना चाहता है, इजाज़त है, इजाज़त नहीं, अल्लाह ही का कलाम पढ़ रहा, तो कहा नहीं, तू इबादत कर रहा है, इनफरादी तौर पर खुदा का कलाम पढ़ रहा, पढ़ ले, लेकिन इतनी आवाज़ से मत पढ़ कि दूसरे नमाजी की नमाज में खलल आ जाए। अरे हालांकि कुरान की तिलावत है, मगर यहाँ भी लिहाज रखने के लिए फरमाया गया। सोचिए आज बेहयाई के कामों के जरिए नाश कर, गजा गा कर, बजा कर सुबह की नींदों को ख़राब किया जा रहा है। कितने लोग अफसोस में रहते हैं, कितने हार्ट पेशेंट रहते हैं, उनको राहत की ज़रूरत होती है, खलल से उनको बचाना ज़रूरी होता है। इस्लाम तो इस्लाम है, दुनिया की कोई तहजीब, कोई महज़ब शायस्ता तंजीम भी इसको रवा नहीं रख सकती। किस तरह से हम गिरते जा रहे हैं, गलत रास्ते की तरफ जाते जा रहे हैं। हमारे हबीब पाक अलैहिस्सलाम ने इन तमाम बातों को एक लख्त ख़त्म करने के लिए हमें पाकिज़ा हुक्म दिया और फरमाया कि निकाह का मामला क्या होना चाहिए, सुन्नत के मुताबिक होना, इन आज़मा निकाह ही बरकतन ऐसा रूह मऊनतन। अच्छा ये मामला तो है, यहाँ खर्च करने का मसला आता है, बेहयाई के कामों में, नाचने गाने बजाने में खर्च करना इनके लिए आसान हो गया, मस्जिद के चंदे के लिए जब इन लोगों से ख्वाहिश की जाती है तो वो जो सफ़ीर है, जो मुअज़्ज़िन साहब है, चंदा वसूल करने वाले जो होते हैं, 10 रुपये देने के लिए 10 मरतबा फिर आते रहते हैं, अल्लाह के लिए खर्च करना बार हो रहा है, और बार बार कहते हैं भैया ठीक है देंगे ना, आइए बाद में, आइए बाद में, फ़र्ज़ ज़कात अदा करने के लिए इनको मौका नहीं मिल रहा है, खर्च करने के लिए हिम्मत नहीं हो रही, बखालत आ रही, अल्लाह तबारक तआला के फ़र्ज़ अदा करने के लिए, हज को जाने के लिए हिम्मत नहीं हो रही, इतनी बड़ी खतीर रकम है, वहाँ अगर ज़ायद कहीं पैसे खर्च होते तो परेशान परेशान नजर आते, बेहयाई के कामों में पैसे खर्च करना आसान हो गया। फरमाया वशारिक हुम फिल अम्वाली वल औलाद, मालों में उनका तो हिस्सा बना, हिस्सा रख ले,
वो औलाद में अपना हिस्सा रख ले। शैतान ने अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह से जो सुना है उसके बहकाने के जो असबाब और आलात अल्लाह पाक ने बतलाए हैं वो पूरे आलात व असबाब के साथ उन हम पर हमलावर हो रहा है और हम उसके हमले का शिकार होते जा रहे हैं। हमको इस बात का मुकम्मल तौर पर ख्याल रखना चाहिए, हमारी शादियाँ ऐसी लगविया से बिल्कुल पाक रहेगी, हर तकरीब पाक रहेगी। हत्ता कि स्कूल चलाने वालों का भी अजीब हाल हो गया, दुनिया की तालीम के स्कूल चलाए जा रहे हैं मुसलमान इदारे, गैर मुस्लिमों से हमें कुछ कहना ही नहीं है, उनके पास ये सारी चीज़ें रवा है तो उनसे हमारा कोई कहना भी नहीं है। हमारा कहना तो उन भाइयों से है जिन्होंने इस्लाम को कबूल किया। आप पर जिम्मेदारी मुसलमान की हैसियत से आयद होती है कि आप अल्लाह के हुक्म पर चलें। अपने तौर पर अपने दायरे कार में प्रोग्राम करते हैं तो बच्चों को नाचना सिखा रहे हैं, बच्चों को डांस करना सिखा रहे हैं, बच्चों को गाना सिखा रहे हैं, उनके अपने प्रोग्राम होते हैं, उस वक़्त ऐसी चीज़ें हो रही है और ख़ास तौर पर सरपरस्तों को बुलाते, कोई इसके ख़िलाफ़ में आवाज़ उठाने वाला नज़र नहीं आता। बच्चा है, बच्चा है तो बच्चे को क्या नाचने की इजाज़त है? अरे वो बच्चा गैर मुकल्लफ, तुम तो मुकल्लफ हो। हमारे हबीब पाक अलैहिस्सलाम ने तो ऐसी तालीम दी कि एक मरतबा एक सहाबिया ने अपने बच्चे को बुलाया, कहा बेटे आओ मैं तुम्हें कुछ देना चाहती हूँ। माँ ने बेटे को बुलाया, गैर ने नहीं, सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम ने फरमाया देने का इरादा है या नहीं है? बस क्या कि हाँ आका इरादा है, देने की नीयत ही से बुलाई हूँ। फरमाया ठीक है, वरना अगर देने का इरादा ना होता, यूं ही करीब बुलाने के लिए बहाना करती होती तो एक गुनाह लिखा जाता था झूठ का। तो सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम ने ऐसी तालीम दी है, छोटे बच्चों को नौ निहालों को इब्तिदा से ही पाकीज़ा अखलाक सिखाए, इसकी तालीम दी है। और आज खुश होते हैं बच्चा गाया तो अरे वाह, फिर बोल बेटा बहुत अच्छा बोला। साथियों में उस बच्चे को ख़ास तौर पे नुमाया करते हैं, देखो इन किस तरीके से गा रहा है, फलां की तरह गा रहा है, एक्टरों के नाम सिखाए जा रहे हैं। पूछो खुलफाए राशिदीन के नाम, खुलफाए राशिदीन बोले तो कौन पूछ रहा है बच्चा, और फिल्म के अदाकारों के सर सर फर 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 पर नाम सुनाता जा रहा है। मक्के मुकर्रमा में कितने साल आका क़याम फरमाए पता ही नहीं है बच्चे को, दुनिया की हर चीज़ का पता, फ़लाँ वज़ीर आज़म का दौर इतना रहा, फलां का इतना रहा, वजारत उज़्मा के मनसब पर फ़ाइज रहने वालों की पूरी हिस्ट्री मालूम है, सारी चीज़ें मालूम नहीं। मालूम थे इस्लाम के नुमाइंदों की, इस्लाम के कायदों की, रहबरों की, रहनुमाओं की तारीख नहीं मालूम है। इस तरह की गफलत की ज़िंदगी हम कब तक बसर करेंगे? अल्लाह के पास क्या पूछ नहीं है, हम भूल गए? अल्लाह फरमाता फ़बर रब्बी का रनस अलन्नहुम अजमईन, ए हबीब आपके रब की कसम हम ज़रूर इनसे पूछेंगे अम्मा कानू या वलून, उस अमल के बारे में जो जो ये करते रहे हैं, हर अमल के बारे में हम पूछेंगे। और शैतान ये जो भटका रहा है, गाने बजाने में हमें मसरूफ़ कर रहा है, ये वहाँ पर तो अपनी बरात ज़ाहिर करेगा, वो कहेगा वक़ाल शैतान लम्मा क़ुज़िया अल-अम्र इन्नल्लाह वअदकुम वअदल हक़्क़ वअदतुकुम फअखलफ़तुकुम वमा काना ली अलैकुम मिन सुल्तानिन इल्ला अन दअउतुकुम फस्तजबतुम ली। बस बात इतनी थी कि मेरा तुम पर क्या काबू था, मैं बुलाया तो तुम आए, अगर मैं बुलाता तुम नहीं आते तो बुराई में मुबतला नहीं होते, मैं तो बुलाता रहा, मैं अपना काम किया, तुम आए क्यों? कहेगा इल्ला अन दअउतुकुम फस्तजबतुम ली, जिस शैतान को खुश करने के लिए नाच रहे हो, जिस शैतान को खुश करने के लिए हरकतें कर रहे हो, वो कहेगा कि मैंने बुलाया तुम आ गए, फला तलूमूनी बुरा भला मुझे मत कहो, वलूमू अंफुसकुम अपने को बुरा भला कहो, मलामत मुझ पर मत करो, लानत भेजने का मुझ पर वक्त नहीं है, तुम आए क्यों? तुमको नहीं मालूम था कि मैं लानती हूँ? क्या तुमको नहीं मालूम था? तुमको तो आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ने के लिए कहा गया था, फिर पढ़ के मेरे शिकंजे में क्यों तुम फंस रहे थे, क्यों मेरे मरगे में आ रहे थे? तुमको बचना चाहिए था, मैं बुलाया तो तुम क्यों आ गए? कहेगा वह आपको वहाँ साथ नहीं देंगे, चलो आ जाओ मेरे प्यारो, मेरी बुलाने की वजह से नाचते रहे, आओ ए नौजवानों तुम आ जाओ, मेरी वजह से तुम बदतमीज़ी का तूफ़ान बर्पा करते थे, आ जाओ हम सब मिल के अल्लाह की बारगाह में गिड़गिड़ा के माफ़ी मांगेंगे। नहीं कहेगा, कहेगा कि आए क्यों, हटो दफ़ा हो जाओ, बोलेगा माना भी मुशरिकुम मैं तुम्हारी फरियाद को सुनने वाला नहीं हूँ, मैं कोई मदद करता हूँ, वाइद हम यहाँ कहता था हाँ मदद करेंगे, नाचो जी या मिल जाएगा, डांस पर पैसे मिल रहे हैं, गाने पर पैसे मिल रहे हैं, बेहे के कामों पर पैसे मिल रहे हैं। अल्लाह के महबूब ने इसको कसब हराम फरमा रहा, नाचने वाला अपने आका फरमाते अपनी बांदियों को, उस वक्त कनीज और बांदियाँ रहती थी, ग़ुलाम का दौर था, फरमाया बांदियों को गाना मत सिखाया करो, नाचना ना सिखाया करो, और इस कसब पर उनको न लगाया करो, ये कसब कसब खबीस है, हराम है, इसको बिल्कुल खा नहीं सकते, ये वाजिब तसद्दुक है, जायज़ नहीं है, ऐसी आमदनी फरमाया। आज हमारी आमदनी का हिस्सा बना हुआ है, बाज़ाब्ता लोग हैं नाचना गाना बजाना आम से आम तर होता जा रहा है, ऐसी सारी चीज़ों से हमारी हर तकरीब को पाक रहना ज़रूरी है। अल्लाह ताला हमें अपने रसूल पाक अलैहिस्सलाम के सदक़े में, अपने हबीब पाक अलैहिस्सलाम के तुफ़ैल हाका की पाकीज़ा तालीम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। वसल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही व आलिही व सहाबिही अजमईन, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।